हाय दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारा टेक्निकल प्लम्बर चैनल। जैसे आप देख रहे हैं, इसमें ये आपको मिक्सर बैंड रिपेयर करने का तरीका बताएंगे। इसमें ये आपका पानी लीक हो रहा है, जैसे आप देख सकते हैं। 50 रुपये में आप अपने आप खुद इसे रिपेयर करके अपने आप सही कर सकते हैं। ये इसमें एक फ्यूज चलता है 50 रुपये का, जो हमने इसमें डाला है। जैसे आप देख सकते हैं, इसमें सबसे पहले आप इसे खोल के आसानी से लगा सकते हैं। 50 रुपये में मात्र अपने आप कोई प्लम्बर बुलाने की ज़रूरत नहीं है। कोई प्लम्बर आता है नॉर्मल 100 रुपये 200 रुपये ले जाता है। ये देख सकते हैं आप, जैसे हमने ठीक कर दिया बिल्कुल। ये आप प्रॉपर ऐसे कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद।